Good morning, everybody. Now we start today's math class. But before, I want to say something to you. All of you have to subscribe this channel by pressing bell icon. After that, you will get every notification from this channel. Understand? Now let's start. In last classes we have read about Indian system of numeration. Now we are going to solve question number 3 and 4 from exercise 1.1. Now I started. In question number 3, exercise 1.1, in question number 3, you have to rewrite the following number by putting commas and write the number names according to the international system of numeration. What you have to do? You have to put in commas and write the number names according to the international system of numeration. In last class, I have told you about the international system of numeration. Now I will teach you how and in which place we place commas and how can write in this system. Let's take an example. Suppose that we have a number 5, 2, 8, 7, 6. Indian system of numeration, this number is 5,28,76,490, but we have to write in international system of numeration. In your previous class, that is in first video, I have already talked about international system of numeration, in which I have drawn three horizontal rows, first four periods, second row from place, and third for writing the number. From right side, at first period is 1 period, second period is 4 thousandths, and third period is 4 millions. And in international system, we have seen each periods are divided in 3 places.
क्लियर, वन प्लेन पीरियडिक डिवाइडेड इनटू थ्री प्लेसेस, दीज आर वंस, टेंस, हंड्रेड, थाउजेंड्स, वन थाउजेंड, वन थाउजेंड, टेन थाउजेंड एंड हंड्रेड थाउजेंड, हंड्रेड थाउजेंड. सिमिलरली मिलियंस, वन मिलियंस, वन मिलियन, टेन मिलियन एंड हंड्रेड मिलियन. क्लियर? नाउ आई विल एक्सटेंड इच वर्टिकल लाइन. नाउ अकॉर्डिंग टू प्लेसेस वी पुट, वी डिवाइड बिटवीन डिफरेंट ग्रुप्स बाय सेलेक्टिंग थ्री डिजिट्स फ्रॉम राइट साइड. क्लियर? दिस इज द पीरियड्स ऑफ ये वंस, वंस पीरियड्स, दिस इज द पीरियड ऑफ टेंस एंड दिस इज द पीरियड ऑफ मिलियन. क्लियर? दैट मीन्स 52 विल बी प्लेस्ड इन द मिलियंस प्लेस, 876 विल बी प्लेस्ड इन द थाउजेंड्स प्लेस एंड 419 विल बी प्लेस्ड इन द वंस, सॉरी वंस, अगेन आई रिपीट, 52 विल बी प्लेस्ड इन पीरियड्स मिलियंस, इन पीरियड्स ऑफ मिलियंस, 876 विल बी प्लेस्ड इन पीरियड्स ऑफ थाउजेंड्स एंड 419 will be placed in period of ones. Now I write it 52. That means there is not, it has only two digits. Therefore, first box will be empty. 52. Then 876. In first block, in first box of thousands period, we put 8, in second box 7 and in third box 6. And similarly in the period of 1, in first box from left we put 4, next 1, 9. It's clear? Now I write this number once again. And put commas according to period. According to period, 419 is in once period. Therefore, I will place just before, I will place comma just before it. Then 876. Therefore, comma will be placed here. Now, I am going to write number name of this numeral. Number name. From taking when we are going to write any number name, we start from left side. If I look it in first period is of from left side in millions period. Therefore, we have to write 52 million.
52 million. After that, this is thousands million. In thousands period, what we have to write? We have to write 876,000. And what is remaining in last period? This is 490. We have to write and 490. चलिए इसको हम लोग फिर से एक बार समझ लेते हैं. मान लीजिए हमारे पास क्वेश्चन जो दिया गया है वो नंबर है आपका भारतीय सांख्यिक प्रणाली के अनुसार 52,876,490. That means 52,876,419. Now हम लोग को लिखना अब क्या है, कैसे है, हम लोग को इंटरनेशनल सिस्टम ऑफ न्यूमरेशन में हम लोगों को लिखना है. हम लोग पहले पढ़ चुके थे कि पीरियड्स में जब हम लोग बांटते हैं तो राइट साइड में जो सबसे राइट साइड के अनुसार जो सबसे फर्स्ट पीरियड होता है वो होता है वंस का, फिर थाउजेंड्स का, फिर मिलियंस का. और हर एक पीरियड जो होते हैं इंटरनेशनल सिस्टम में वो जो है आपके तीन भाग में बटे होते हैं. राइट साइड से वंस वाले जो होते हैं वो आपका वंस, टेंस और हंड्रेड में बटा हुआ होता है. थाउजेंड्स वाले आपके 1000 में, 10,000 में और 100,000 में बटा होता है. उसी तरह से मिलियंस पीरियड्स जो है वो आपका तीन प्लेस में बटा होता है, 1 million, 10 million और 100 million. अब हम लोग को नंबर कैसे लिखना है, तो हम लोगों को सबसे पहले अगर हम लोग जब भी नंबर लिखेंगे तो हम लोग क्या करते हैं आगे से चलते हैं. तो हम लोग देखते हैं कि मिलियन वाले में क्या है. अगर हम लोग उससे पहले हम बता देते हैं कि हर एक नंबर को हम लोग क्या करते हैं पीछे से तीन दिन, क्योंकि मिलियंस में हम लोग यहाँ हम लोग ये देख रहे हैं कि पीरियड्स के बाद जो प्लेस जो होता है वो क्या होता है, हर एक पीरियड्स जो है सो तीन तीन का आपका बटा हुआ है, तीन तीन प्लेस में बटा हुआ है. लेकिन पीछे से लेते हुए हम लोग तीन तीन जो है सो तीन तीन का हम लोग क्या करेंगे ग्रुप बना लेंगे, तीन तीन का समूह बना लेंगे. और आगे वाले में चूंकि दो है इसलिए आपका दो ही बचेगा. ये देखिए पीछे से जब तीन हम लोग लेते हैं तो ये 490, ये तीन लिए 876, इसमें आपका तीन नहीं सिर्फ दो ही रख गया तो ये सिर्फ 52 हो गया. अब हम लोग क्या करते हैं कैसे लिखना है उसको और कॉमा कैसे देना है हम लोगों को, ये देख रहे हैं हमारा तीन डिजिट का है. तो हम लोग क्या करेंगे मिलियंस में सिर्फ हम लोग पीछे का जो है दो बॉक्स लेंगे, आगे का बॉक्स हम लोग छोड़ देंगे, इसमें हमें लिखने की कोई आवश्यकता नहीं है. तो हम लोग का क्या हो गया 52, उसके बाद हम लोग कॉमा दे देंगे, फिर 876 ये आपका थाउजेंड्स में है, ये 876 के बाद हम लोग कॉमा दे देंगे, फिर 490 ये हम लोग जो है कॉमा देकर के इस तरह से लिखते हैं. अब आता है नंबर नेम्स लिखने का. तो सबसे पहले हम लोग देख रहे हैं क्या है हमारा दो डिजिट से बन रहा है 52, ये 52 किस में है मिलियंस में है, तो हम लोग लिखेंगे 52 million. उसी तरह से 876 हमारा क्या चीज में है, कौन से पीरियड में, थाउजेंड्स में है. तो 8 हमारा ये 8 जो है हमारा 100 वाले में है, इसलिए 876,000 ये पूरा का पूरा हम लोग लिखेंगे 876,000. और फिर वंस में हम लोग लिखेंगे 490. आई होप आप लोगों ने इसे समझ लिया होगा. तो आप लोगों के लिए जो है क्वेश्चन नंबर 3 आप लोगों के लिए होमवर्क है, इसको आप लोग करेंगे. और क्वेश्चन नंबर 4 भी मैं जो है समझा दे रहा हूं उसे भी आप लोगों को घर से कंप्लीट करना है.
अब हम लोग आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में, यानी क्वेश्चन नंबर 4 में। क्योंकि लिखने में ज्यादा समय लग जाता है, वीडियो भी काफी लंबा हो जाता है, इसलिए मैंने पहले से ही क्वेश्चन को बोर्ड पे लिख दिया है। तो क्वेश्चन क्या है, राइट द न्यूमरल्स फॉर ईच ऑफ द फॉलोइंग अकॉर्डिंग टू इंटरनेशनल सिस्टम ऑफ न्यूमरेशन। ये आप लोग के बुक में ये क्वेश्चन दिया गया है, लेकिन एग्जाम्पल आप लोगों को समझाने के लिए मैंने जो नंबर लिया है वर्ड्स में वो अपने अनुसार लिया है। क्या है नंबर, 5,641,340। हम लोग क्या करेंगे उसके लिए, उसी के जैसे जैसे मैंने पहले बताया था, वो हम लोग जो है सो वो चार्ट बना लेंगे जिसमें हम लोग पीरियड्स प्लेस और नंबर के वैल्यू को हम लोग पोस्ट करते हैं। तो इसको हम लोग क्या करते हैं, सबसे पहले 3 हॉरिजॉन्टल जो है बॉक्स इसमें बनाते हैं और हर एक को जो है सो हम लोग फिर उसके बाद सबसे पहला हमारा जो ऊपर का जो हॉरिजॉन्टल सबसे पहला बॉक्स जो होता है वो किसके लिए होता है, पीरियड्स के लिए होता है, दूसरा प्लेस के लिए होता है और लास्ट में जो हम लोग क्या करते हैं डिजिट्स को नंबर्स को जो है पुट करते हैं। आप लोग मालूम है कि हर एक पीरियड पहले सबसे पहले पीरियड्स का नाम लिख देंगे हम लोग। सबसे पहला पीरियड जो होता है लेफ्ट फ्रॉम जो है राइट साइड से वंस का होता है, फिर दूसरा जो होता है वो क्या चीज का होता है कोई बताएंगे, थाउजेंड्स का होता है, उसके बाद थर्ड जो होता है वो मिलियंस का होता है, किस साइड से राइट साइड से जब हम लोग चलते हैं। और हम लोग देखते हैं फिर उसको उसके बाद क्या होता है, हर एक पीरियड हमारा जो है 3 प्लेस में बटा होता है। सबसे पहला जो हो गया वो किसका होता है, वंस का, सेकेंड टेंस का और फिर ये हंड्रेड का। ये आपका कौन सा पीरियड बटा हुआ है, ये वंस का। थाउजेंड्स वाला जो है वो 3 में बटा होता है, किस किस में, सबसे पहला जो होता है वो आपका 1000 का होता है, दूसरा जो होता है वो आपका 10,000 का होता है और तीसरा जो होता है वो आपका 100,000 का होता है। किधर से हम लोग ये चलेंगे, जब भी चलेंगे हम लोग राइट साइड से। उसी तरह से मिलियंस का भी हमारा ये 1 मिलियन के लिए हो गया, ये 10 मिलियन के लिए हो गया और ये हमारा 100 मिलियन के लिए हो गया। हर एक बॉक्स को क्या करेंगे हम लोग, वर्टिकल लाइन को एक्सटेंड करेंगे ताकि जो है सो हम लोग डिजिट्स को जो है नीचे वाले बॉक्स में सही ढंग से भर सकें। तो सबसे पहले हम लोग क्या देखते हैं, 5 मिलियन सिंगल डिजिट का है, इसलिए यहां पे नहीं लिखेंगे, नहीं लिखेंगे तो क्या हो जाएगा, 500 मिलियन हो जाएगा। इसमें लिखेंगे तो 50 मिलियन हो जाएगा, यानी सिर्फ हम लोगों को क्या है 1 मिलियन वाले को लिखेंगे तो ये 5 मिलियन रह जाएगा फिक्स। फिर हम लोग देखेंगे कहां तक है, 641,000 तक, यानी हम लोग कौन सा पीरियड पकड़ना होगा, 1000 वाला पीरियड पकड़ना होगा। अगर 1000 नहीं रहता और यहीं पे हमारा नंबर समाप्त हो जाता तो हम लोग वंस के पीरियड को चलते, लेकिन हम लोग देख रहे हैं कि यहां 1000 तक लिया गया है, तो इसमें हम लोगों को क्या करना होगा, 641 वो भी 1000 के साथ है, यानी हम लोगों को क्या होगा, 1000 वाले पीरियड में क्या लिखना होगा, 641। कैसे हम लोग लिखते हैं आप लोगों को पता है, 641 लिखते हैं 641, उसी तरह से बॉक्स में हम लोग 641 पुट कर देंगे। फिर लास्ट में हमारा क्या बच रहा है, 314। आप लोगों को मालूम होगा 314 कैसे लिखते हैं, 314। तो हम लोग क्या करेंगे, यहां पे 3, यहां पे 1, यहां पे 4, इस तरह करके हमारा जो है ये क्या हो गया न्यूमरल्स में जो है ये आ गया। अब इसको हम लोग आंसर में जब लिखेंगे 5, 6, 4, 1, 3, 1, 4 और कॉमा कहां प्लेस करेंगे, जब भी हम लोग कॉमा प्लेस करेंगे राइट साइड से जो है सो तीन तीन जस्ट तीन के 1, 2, 3 यानी ये तीनों के पहले यहां पे हमारा कॉमा हो जाएगा, फिर 1, 2, 3 यहां पे कॉमा हो जाएगा। जब भी हम लोग चलेंगे पीछे साइड से काउंट करते हुए चलेंगे और 3 डिजिट्स के जस्ट पहले हम लोग कॉमा दे देंगे, ये हमारा आंसर हो गया। इस तरह करके आप लोग क्वेश्चन नंबर 4 भी बनाएंगे। तो आप लोगों के लिए जो है आपका आज का होमवर्क जो हो गया वो हो गया एक्सरसाइज 1.1 का क्वेश्चन नंबर 3 और 4। आप लोग जो है होमवर्क नोट डाउन करेंगे
चलिए आप लोग होमवर्क का लिख लीजिए। डू क्वेश्चन नंबर 3 and 4 ऑफ एक्सरसाइज 1.1, यानी 1.1 का क्वेश्चन नंबर 3 और 4 आप लोगों को कंप्लीट करना है, समझ गए? फिर उसके बाद हम लोग नेक्स्ट क्लास में आगे चलेंगे। टिल गुड बाय, सी यू टुमारो।